नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी आज की वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूपी एएसआई के बारे में। जी हाँ दोस्तों मैंने एक वीडियो पब्लिश किया था आज ही सुबह मॉर्निंग में। दोस्तों उसमें बहुत से लोगों ने कमेंट किए हैं, उनकी अलग अलग क्वेरी है। दोस्तों सभी के कमेंट्स का रिप्लाई दे पाना मुश्किल होता है, इसलिए मैंने सोचा कि मैं उनकी कमेंट्स पर एक वीडियो बना दूं। ठीक है दोस्तों, अगर आपका कोई कमेंट है तब आप हमें कमेंट कर सकते हैं, मैं आपकी क्वेरी का भी समाधान करने की कोशिश करूंगा। दोस्तों जो लोगों ने कमेंट किए हैं मैं उनको कमेंट को रीड करके आपको उसके आंसर देने वाला हूँ। दोस्तों हमारे जो रमनपाल वर्मा जी कहते हैं, सर कितने बच्चों की फाइट है। तो दोस्तों आप सीधा समझ सकते हैं, यहाँ पे 1329 पोस्ट थी और लगभग 42,000 लोगों ने जो है एग्जाम में पार्टिसिपेट किया है। तो लगभग आपका 30 गुना जो है यहाँ पे कंपटीशन है। एक पोस्ट के लिए 30 गुना बच्चों ने जो है अभी एग्जाम दिया है। ठीक है, तो अदर पोस्ट की तुलना में इसमें कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा कम है। ठीक है, आप लोगों को पता है एसआई में बहुत ज़्यादा फॉर्म पड़े थे और पोस्ट काफ़ी कम है इसकी तुलना में, तो एएसआई में काफ़ी कम कंपटीशन है। तो आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे 1 पे 30 जो है बच्चे अभी हैं, और जो आपकी जो है बहुत से लोग इसमें सेशनल में फंस जाएंगे। ठीक है, सभी में आपको निश्चित नंबर लाने अनिवार्य थे, जिसमें बहुत से बच्चे सेशनल में ही रह जाएंगे। तो अभी जैसे ही आंसर की आएगी आपका कंपटीशन बहुत डाउन हो जाएगा। बहुत से लोग जो निकल जाएंगे सेशनल में निकलेंगे। मान लीजिए जीएस का पोर्शन कठिन आ रहा है और सभी सब्जेक्ट में आपके नंबर अच्छे होंगे, आप अगर जीएस में नहीं ला पाए आपके जो नंबर लाने हैं तो आप वहाँ से निकल जाएंगे। तो दोस्तों ओवरऑल कंपटीशन काफ़ी कम हो जाएगा। तो अभी कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और सभी से मेरा एक ही यही कहना है कि आपका पेपर अच्छा हुआ है या लगता है आपका पेपर कुछ डाउट है, लेकिन आप टाइपिंग स्टार्ट कर दीजिए और टाइपिंग करते रहिए, क्योंकि आपको यहाँ पे टाइपिंग में काफ़ी कम समय मिलेगा। ठीक है, इसलिए आप अपनी टाइपिंग को एक्यूरेट रखें और एक्यूरेसी के साथ टाइपिंग करें। और दोस्तों अभी कंपटीशन की कोई दिक्कत नहीं है, इसमें फाइट बहुत कम बच्चों से है। ठीक है, रमनपाल वर्मा जी, तो आपका आंसर मिल गया होगा। पांडे जी ने जो है किया है कमेंट, सर गर्ल्स का भी तो बताइए कितनी फाइट है। दोस्तों गर्ल्स भी हमारी जो बहनें कमेंट कर रही हैं उनके लिए मैं बता दूं कि गर्ल्स की फाइट बहुत कम है, क्योंकि अभी बहुत सी गर्ल्स जो है ओ लेवल, समकक्ष डिग्री, डिप्लोमा बहुत कम किए हैं। लड़कों का भी कंपटीशन बहुत कम है, बॉय का भी कंपटीशन कम है, लेकिन गर्ल्स का तो बहुत कम है। दोस्तों अगर आप सेशनल में जो है नहीं फंस रहे हैं, हमारी बहनें जो हमारी सेशनल में अगर नहीं फंस रही हैं, तो उनके पूरे चांस हैं कि उनका सिलेक्शन हो जाएगा। वो भी अपनी टाइपिंग स्टार्ट रखें। ठीक है, बहन कविता पांडे जी, आपसे कहना चाहता हूँ कि आप अपनी टाइपिंग पे फोकस कीजिए। आप ये ना हो कि पेपर में बीट हो जाएं और अगर आपको टाइपिंग में वहाँ से निकाल दिया जाएगा तो अच्छा नहीं होगा। बहुत से लोग क्या करते हैं, उनके पेपर में अच्छे नंबर हैं, एग्जाम क्रैक कर दिए, ठीक है, और बोलते हैं टाइपिंग तो हो जाएगी। ठीक है, मान लीजिए आपकी टाइपिंग यहाँ पे 15 है, आपको वहाँ पे 15 मांग रहे हैं, आपकी यहाँ पे 20 है, लेकिन जो वहाँ का प्रेशर होता है, एग्जाम हॉल का जो टाइपिंग टेस्ट होता है वहाँ का प्रेशर होता है, तो अगर वहाँ पे 20 मांग रहे हैं तब आपकी 5 प्लस होनी चाहिए। ठीक है, अगर 30 मांग रहे हैं तब आपकी 35 होना चाहिए विद एक्यूरेसी, तभी आप वहाँ पे मैनेज कर पाएंगे। आपकी 15 है और वहाँ सोचते हैं हमारी 15 निकल जाएगी, तो नहीं निकलेगी। तो इसलिए आप अपनी टाइपिंग पर फोकस कीजिए। अभी जो नेक्स्ट कमेंट है, उन्होंने एक कमेंट किया था जो हमारे भाई हैं, कब आएगी सर एएसआई की आंसर की। दोस्तों एएसआई की जैसे ही आंसर किया जाएगी मैं तुरंत वीडियो बना दूंगा। अभी ये किसी को कंफर्म नहीं है कि कब आ जाएगी। दोस्तों ये डिपार्टमेंट ही जान सकता है, ठीक है, कि वो कब जो है आंसर की वहाँ पे जारी करेंगे। इसका 100% किसी को नहीं पता है कि एएसआई की आंसर की कब आएगी। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जैसे ही एएसआई की आंसर की आएगी सबसे पहले वीडियो आप लोग को मिल जाएगा। वही जो नेक्स्ट कमेंट है, ज़रूरी जानकारी है, उसमें जो है कुछ टिपिकल उन्होंने पूछा है हमसे। तो उन्होंने क्या पूछा मैं बता रहा हूँ। भाई मेरी ये टीचर्स ग्रुप के नाम से जो है नाम है इनका, भाई मेरी ग्रेजुएशन 2018 में कंप्लीट हुआ है एंड मेरी डिप्लोमा इन इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग भी 2018 में ही कंप्लीट हुआ है, जो कि ओ लेवल का इक्विवेलेंट है। क्या मैं डीवी पीएचडी में बाहर तो नहीं हो जाऊँगा। दोस्तों इनका कहना है कि इन्होंने जो है ग्रेजुएशन भी 2018 में कंप्लीट किया है, और दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग डिप्लोमा है उन्होंने उसे भी 2018 में कंप्लीट किया है। तो वो सोचते हैं कि क्या हमें निकाल तो नहीं दिया जाएगा। दोनों साथ इन्होंने, मतलब दोनों चीज़ें इन्होंने एक साथ की है। दोस्तों इस पर मैं कहना चाहूँगा कि दोस्तों अगर आपने जो ये इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग का डिप्लोमा किया है, अगर आपने रेगुलर बेसिस पे किया है तब आपको वहाँ पे प्रॉब्लम होगी। ठीक है, और अगर आपने रेगुलर नहीं किया है, सेल्फ से किया है, मान लीजिए ओ लेवल होता है, ओ लेवल बहुत से लोग किसी इंस्टीट्यूट से करते हैं और बहुत से लोग सेल्फ से कर लेते हैं, केवल ऑनलाइन करवा दिया और एग्जाम दे दिए, पास हो गए। तो उन लोगों को जो है अगर वो ग्रेजुएशन कर रहे हैं, ओ लेवल सेल्फ से किए हैं, तब उनको दिक्कत नहीं आएगी। दोस्तों अगर आपने किसी इंस्टीट्यूट से रेगुलर वहाँ पे डिप्लोमा किया है इंजीनियरिंग का, तब आपको वहाँ पे डीबी में दिक्कत आएगी, क्योंकि दोस्तों आप एक साथ दो चीज़ें रेगुलर नहीं कर सकते हैं, आप लोगों को पता होगा। या तो दोस्तों अगर आप ग्रेजुएशन 2018 में प्राइवेट किए हों, ठीक है, तब आप इसे कर सकते हैं,
एक चीज़ आप रेगुलर और एक चीज़ प्राइवेट कर सकते हैं, लेकिन दोनों चीज़ रेगुलर नहीं कर सकते हैं। और अगर आपने सेल्फ से किया है, ग्रेजुएशन आप रेगुलर हैं और सेल्फ से आपने डिप्लोमा किया है, ये ओ लेवल के समकक्ष वाला जो इन्होंने बताया है इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग, अगर आप जो है सेल्फ से किए हैं तब आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर आप सेल्फ से नहीं किए हैं, रेगुलर किए हैं, तब आपको हो सकता है वहाँ पे दिक्कत हो। मैं 100% नहीं कह सकता कि आपको दिक्कत होगी, हो सकता है आपको दिक्कत हो, लेकिन ये 100% जरूर कह सकता हूँ कि अगर आपने जो है एक सेल्फ से किया है और एक वहाँ पे मतलब रेगुलर किया है, तब आपको दिक्कत नहीं होगी। और दोस्तों जो नेक्स्ट कमेंट है अभी उसको बता रहा हूँ। बहुत से लोग कह रहे हैं सर कितने बच्चों की फाइट है, तो फाइट के बारे में यही है, कोई दिक्कत नहीं है, आपका फाइट बहुत कम है, बस आप सेशनल में ना निकलें, बाकी कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली है। काफ़ी कम मेरिट जाएगी इसकी, हम लोग को पता है, क्योंकि भाई इतना ज़्यादा कंपटीशन नहीं है, आप लोग को भी पता है। 30 गुना बच्चे पेपर दिए हैं, एक बच्चे पे 30 बच्चा है, बहुत से लोग सेशनल में रह जाएंगे, ठीक है। बहुत से हमारे जो है SI का पेपर दिए हैं, अगर उनका SI हो गया तो वो ASI में थोड़ी ना आएंगे, ठीक है। बहुत से लोग हैं सेटल्ड हैं, गवर्नमेंट जॉब में हैं, वो एग्जाम दे आए हैं, जरूरी नहीं वो ज्वाइन ही करेंगे, ठीक है। कहने का मतलब यह है कि SI और ASI बहुत से लोगों ने दोनों एग्जाम दिए हैं, अगर उनका SI हो जाएगा, अगर SI हो जाएगा तो SI में आएंगे ही नहीं, तो आप लोगों का कंपटीशन और कम पड़ जाएगा ना, तो आप लोगों को टेंशन लेने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। दोस्तों जैसे ही आपकी आंसर की ऑफिशियल वेबसाइट पे आती है, मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर चलाऊंगा सबसे पहले। और अगर आपको UP ASI या और किसी भी जो है वैकेंसी से संबंधित आपको जानकारी चाहिए, तब आप हमें सीधा कमेंट करें, मैं आपकी कमेंट का रिप्लाई करूंगा और एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा अगर आप लोग कहेंगे तो। और दोस्तों अगर आप लोगों को कोई और जानकारी चाहिए तब आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हमें आप इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, जानकारी हमसे ले सकते हैं। दोस्तों मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।